नमस्कार बंधुगण सत्यम ओडिशा आपको स्वागत। आज हूँ 8 अक्टोबर 2025। आसतु जाना आज दिन किसी गुरुत्वपूर्ण खबर। प्रथम खबर आसंता 10 तारिख पर्यंत ओडिशा रे लगी रहिबो वर्षा। पाणीपाग विभाग सूचना आसंता 10 तारिख पर्यंत ओडिशा रे लगी रहिबो वर्षा। एने पाणीपाग विभाग सतर्क कर दैछि। विभाग कहिछि जे ट्रफ लाइन प्रभाव रे एही वर्षा लगी रहिबो। एपरिक केतक स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। सेहीपरि घंटा को 30 कि 40 किलोमीटर बेगर पवन बहार संभावना रही। गत किछि दिन धरी राज्य में वर्षा लगी रही। गत 24 घंटा मध्य राज्य में 3टी स्थान में प्रबल वर्षार रेकर्ड कर पुरी ठारे सर्वाधिक वर्षा 77.2 मिमी वर्षा रेकर्ड कर बेले भद्रक चांदबाली में 56.4 मिमी वर्षा और सोनपुर 32.2 मिमी वर्षा होती। आसंता 10 तारिख पर्यंत ओडिशा रे लगी रहिबा वर्षा एने पाणीपाग विभाग सतर्क कर दैछि। विभाग कहिछि जे ट्रफ लाइन प्रभाव में वर्षा लगी रहिबो। एपरिक केतक स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबा नै मध्य संभावना रही। आसंता 5 दिन जाए वर्षार संभावना। लघुचाप ओडिशार पिछा छाड़ू नहीं। दिनक पर बंगोपसागर आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि हो पारे यह पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। जदि यह अधिक घनीभूत हुए तेबे पर लघुचापर रूप नहीं पारे। वर्तमान ट्रफ लाइन प्रभाव में राज्य में मेघपाग सहित वर्षा लगी रही। आसंता 24 घंटा मध्य गोटे किंबा 2टी स्थान में हालुकर मध्यम धरण वर्षा हेबा नै चेतावनी दी जाइछि। आसंता 5 दिन पर्यंत राज्य में हालुकर मध्यम धरण वर्षा आकलन कर दैथिबा बेले आसंता 9 तारिख में उत्तर बंगोपसागर सृष्टि हो पारे एक घूर्णिबलय। परवर्ती खबर कटक कर्फ्यू बलवत्तर। कटक दुर्गा पूजा भसाणी समय सृष्टि विवाद रविवार उग्र रूप धारण करने पर सहर में 13टी थाना अंचल में 36 घंटिया कर्फ्यू लागू कर सोमवार संपूर्ण सहर पुलिस छाउणी भितर रही। कर्फ्यू लगवा फल केवल जरूरी सेवा व्यतीत दुकान बजार गाड़ी चलाचल संपूर्ण भाव में बंद रही। रास्ताघाट शून्यसान हो जाता। 100 प्लाटून फोर्स सहर विभिन्न स्थान में पैंतरा मारिबा सह लोक मानकु घर भितर सुरक्षित भाव रहिया परामर्श देथिला। सहर में उत्तेजना एवं विशृंखला सृष्टि होइतिबा अभियोग में 8 जन को गिरफ्त कर जायतिला। सेपटे स्थिति को देखि रविवार राति 24 घंटा पर लागू कर जायतिबा इंटरनेट एवं सोशल मीडिया कटकणा को आउ 24 घंटा अर्थात मंगलवार राति 7टा पर्यंत वृद्धि कर जायतिला। 42 मौजूद व्हाट्सएप फेसबुक एक्स स्नैपचैट इंस्टाग्राम सेवा बंद रही। कमिशनरेट पुलिस द्वारा रविवार राति 10टारू जारी होइतिबा कर्फ्यू रेट बलवत्तर रही। कर्फ्यू हेतु सोमवार सरकारी कार्यालय औषध एवं बैंक बेसरकारी कार्यालय मालगोदाम समेत विभिन्न व्यवसाय प्रतिष्ठान बंद रही। सहर को 100 प्लाटून फोर्स 8 कंपनी सीआरपीएफ जवान और 1 कंपनी रैपिड एक्शन फोर्स मुतयन थे। गलीगंदी में पुलिस फोर्स कईपद मारुले। केवल जरूरी कार्य जाऊा लोक मानक पुलिस रास्तार जावाई अनुमति देला। बंद रहा सात साही कुमारोत्सव। प्रतिवर्ष भली 2 दिन धरी सात साही कुमारोत्सव पालन करने को प्रस्तुत सेवा होता बेले ताहाको बंद कर दि जाइछि। कर्फ्यू बलवत्तर जो यह उत्सव को बंद कर सात साही कुमारोत्सव समितिर सभापति सदय बोस कहते। सूचनायोग्य जे 2 दिन धरी नृत्य गीत सह नाटक परिवेषण में परंपरा बहु वर्ष धरी एठारे प्रचलित थिला। आयुष्मान कार्डधारी गुरुतर रोगी सेवा अटकी। इंटरनेट सेवा बंद जो आयुष्मान कार्डधारी गुरुतर रोगी सेवा अटकी जाइछि। कटक सहर विभिन्न घरोई हस्पिटाल एभली रोगी कार्ड पंजीकरण सोमवार हो पारि नाही। फल रोगी मैंने सेवा अपेक्षा करथिले। विभिन्न घरोई हस्पिटाल एभली रोगी मानकु संपर्कीय माने तांका सह बसी रहिथिबा देखिबाकु मिलिथिला। आज पे खबरटी एतिकी थिला। जदि वीडियोटी भल लागिथले वीडियोटी की लाइक देंतु। चैनल को नथिले एबे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिथांतु। एई परिका गुरुत्वपूर्ण खबर पाइबा पई। ब्यूरो रिपोर्ट सत्यम ओडिशा।